कुछ टाइम पहले एक वीडियो बनाई थी जिसमें बोला था कि एसी ऑन करने पे एसी बेल्ट की नॉइस आती है। तो काफ़ी लोगों ने कमेंट किया कि हम तो एसी ऑन करते नहीं है फिर भी नॉइस आती है। तो ये हो गई आपके एसी की बेल्ट। लेकिन ज़रूरी नहीं है गाड़ी में एक ही बेल्ट हो, ये अलग बेल्ट भी होती है जो आपके ऑल्टरनेटर से कनेक्ट होती है। एसी की बेल्ट अलग होती है और ऑल्टरनेटर की बेल्ट अलग होती है। कई गाड़ियों में कॉमन बेल्ट होती है सारी और कई गाड़ियों में अलग अलग होती है। हो सकता है कि आपकी एसी बेल्ट स्लिप ना होके दूसरी वाली जो बेल्ट है वो स्लिप हो रही हो, और कई बार बेल्ट की आवाज़ ना आके आपकी जो पुली होती है उसके अंदर बैरिंग होता है उस बैरिंग की आवाज़ आ रही हो, बैरिंग ख़राब हो गया हो। और वहीं बात करें एसी कंप्रेसर की, तो एसी कंप्रेसर के अंदर नॉइज़ दो तीन रीज़न से आता है। पहला तो आपकी बेल्ट स्लिप हो रही है, दूसरा आपका मैग्नेट कॉइल है वो ख़राब हो चुकी है, और तीसरा आपके जो कंप्रेसर है उसकी पुली के अंदर जो बैरिंग है वो ख़राब हो चुका है। तो तीन रीज़न से एसी की बेल्ट के अंदर आवाज़ आती है। तो पहले ये कंफर्म करो कि आवाज़ किस चीज़ की है, बेल्ट की या फिर बैरिंग की।